गाइस, सो एक और नया दिन एक स्नो स्टॉर्म के साथ। और देख लो कल की वीडियो में और आज कितनी ज़्यादा बर्फ़ पड़ चुकी है। ओह माय गुडनेस, दिस इज क्रेजी ब्रो। हर दिन यहाँ कनाडा में डिफरेंट है इफ़ इट कम्स टू द टेम्परेचर। गॉड, you guys need to have a look. At this time, the temperature is -30 something. बहुत ज़्यादा ही ठंड हो रही है कनाडा में इस वक्त। और आप देख रहे हो स्नो कितनी ज़्यादा पड़ चुकी है और इस समय दिन के बज रहे हैं 3:30 और ये है कंडीशन एज ऑफ नाउ। ओह भाई, ये देखो, दिस इज क्रेजी। मज़ा ही आ रहा है। पता है एक चीज होती है, जब बर्फ पड़ रही होती है ना तब ठंड नहीं लगती है। Here I am, fully packed. भाई टोपी भी बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है। ये देखो, चलो चलते हैं पार्क तक घूमने जो घर के पास है। यार मैं लग कैसी रही हूँ, एकदम फुली पैक, काला चश्मा, वाइट कैप। एनीवेज ठंड से भी तो बचना है ना। एंड लुक हू इज हियर। हाय। हाय। पता है मैं अभी अपने व्यूअर्स को ये बता रहा था कि नैनीताल में जो बर्फ पड़ रही है हाँ वो ऐसे रुई की तरह पड़ रही है। हाँ, that's और right. यहाँ की बर्फ की ये प्रकार है, Like a snowflake. Look at this. यार आप इस समय नज़ारा देखो, बहुत सुंदर लग रहा है यार। It looks so beautiful. बहुत ही प्यारा। तो मजा आ रहा है ना। अलग ही मजे हैं। देखिए जरा रोड की क्या हालत है। ओ भाई ये देखो जरा, भयंकर। Someone is live on his YouTube channel. See? ये देखो यहाँ पे कैसे स्नो हटाई जा रही है। इस चीज़ का ध्यान दिया जाता है स्नो हटाने का। उधर वो मशीन चल रही है स्नो हटाने के लिए, इफ यू कैन सी इट। ये देखो, ये मशीन चल रही है स्नो हटाने के लिए। हम लोग इधर चलते हैं साइड में। हाँ। Look at this. ये देखो यहाँ पे ऐसे बरसात होती है। वाओ, स्नो देख रहे हो आप? ये देखो जैसे जैसे मैं आगे जा रही हूँ ना, ये उतना ज़्यादा डीप होता जा रहा है। ओह माय गॉड।
संघर्ष का माहौल, बहुत ज़्यादा ही संघर्ष करना पड़ रहा है। संघर्ष का माहौल बना पड़ा है दोस्तों। घुटने घुटने तक की बर्फ हो रही है। और Oh my God. Have a look. यहाँ पे तो और ज़्यादा तेज हवा चल रही है। हवा का फ्लो देखो दोस्तों। It's too much. चेक दिस आउट। बहुत ज़्यादा ही विंडी है इस समय। बर्फ पूरी जम रही है। फेस पे। It's getting worse. फाइनली होम, और बहुत ज़्यादा ठंडा हो रहा है इस समय। और अभी मैं घर जाके चाय बनाऊंगी अपने लिए। और आप मेरे बाल देखो यार, लुक एट माय हेयर्स, इट्स जम चुके हैं यार। और अगर आपने मेरी लाइव वीडियो ज्वाइन करी होगी, जो भी देख रहे हैं उनको पता होगा कि क्योंकि मैं उनको वॉक लेके गई थी, कितनी ज़्यादा ठंड थी। तो चलो अब घर पे चलते हैं और चाय बना के पीते हैं। लेट्स गो। सो मेकिंग चाय राइट नाउ। इतनी ज़्यादा ठंड लग रही थी तो बन रही है चाय। I clean my kitchen. It's all clean right now. मैं बाहर से आके चाय पी, डिशेस वॉश करी और उसके बाद मैं थोड़ा सो गई थी। और अभी 8 बज गया है और थोड़ी देर पहले ही मेरी आँख खुली एंड आई जस्ट वेंट टू टेक अ क्विक शावर, जो कि पता लग रहा होगा बिकॉज माई हेयर्स आर स्टिल वेट। And now it's time to edit this vlog so that I can post it on time for you guys. And just want to say thank you for watching this video, and I'm going to see you in the next vlog. Bye, take care.